मुरैना पुलिस अधीक्षक सुनील कुमार पांडे और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डॉक्टर हंसराज सिंह के निर्देशन में यातायात थाना पुलिस ने थाने के सामने आज दोपहर सघन चेकिंग अभियान चलाया। इस अभियान में बाइक पर 3 सवारी बिना हेलमेट लगाकर वाहन चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। इसके साथ ही पुलिस ने पटाखा फोड़ने वाली बुलेट मोटरसाइकिल पर भी चालानी कार्रवाई की। वहीं ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर तेज आवाज में गाने बजा के चलने वालों के खिलाफ भी पुलिस ने सख्त कार्रवाई की। शहर में कुछ असामाजिक तत्वों के लोग वाहनों के साइलेंसरों को मॉडिफाइड करने के बाद दिन दहाड़े फटाके फोड़ने जैसी आवाज निकालते हैं, जिससे शांति भंग होती है। ऐसे लोगों के खिलाफ यातायात पुलिस ने चालानी कार्रवाई की। पुलिस ने सुबह से जगह जगह चेकिंग पॉइंट लगाए और नियमों का उल्लंघन करने वालों से जुर्माना वसूला। आज जो है थाना यातायात द्वारा वरिष्ठ अधिकारी के निर्देशन के पालन में दोपहिया वाहनों जिसमें 3 सवारी बैठे हुए हैं चल रहे हैं, उनमें चालानी कार्रवाई की गई है। साथ ही ऐसी बुलेट बाइकें जो साइलेंसर मॉडिफाइड होंगे उनके खिलाफ चालानी कार्रवाई की गई है। इसके साथ ही ऐसे ट्रैक्टर जो मुरैना शहर में जिन पर हैवी डीजे साउंड लगा कर बजा रहे हैं और जिन प्रदूषण फैला रहे हैं उनके खिलाफ चालानी कार्रवाई की है। बहरहाल ये कार्रवाई निरंतर जारी रहेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, खबरकोश न्यूज़, मुरैना।